contact, Chrome, road, calendar, albums, road. नमस्कार दोस्तों, कभी कभी क्या होता है कि अपन मोबाइल छोटे छोटे बच्चों को चलाने के लिए दे देते हैं। तो मोबाइल चलाते रहते हैं और क्या होता है कि अचानक से टच काम करना बंद कर देता है। तो ऐसे कंडीशन में जब अपन कुछ टच करते हैं तो केवल मोबाइल से आवाज़ आती है, टच काम करना बंद कर देता है। तो अपन तो परेशान हो जाते हैं कि कहीं ऐसा तो नहीं कि हमारे मोबाइल का टच ही ख़राब हो गया। तो दोस्तों ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये टच की प्रॉब्लम नहीं है, ये केवल सेटिंग की प्रॉब्लम है। सेटिंग से ऑन हो जाता है तो इधर टच काम करना बंद कर देता है। तो दोस्तों अपन आज के वीडियो में यही देखने वाले हैं कि इसको जब यहाँ चालू हो जाए तो इसको कैसे बंद करना है। तो अपने को तो सबसे पहले यह जानना ज़रूरी होगा कि जब टच ही नहीं काम कर रहा है तो अपन सेटिंग कैसे बनाएंगे। तो हम आपको बता दें पहले कि जब कोई कुछ टच करना है तो अपन जब डबल क्लिक करेंगे तो काम करेगा। एक क्लिक पे काम नहीं करेगा, केवल आवाज़ आएगा। और जब दो क्लिक करेंगे यानी तुरंत टच तुरंत तो काम करेगा ऐसे। और दूसरा पॉइंट क्या कि जब आप अपने को ऊपर या नीचे, दाएं या बाएं करना हो तो अपन दो उंगली यूज करेंगे तो बिल्कुल अच्छे से काम करेगा। तो दोस्तों आज का वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले अपना सेटिंग खोलते हैं, करते हैं दो उंगली से स्क्रॉल। देखिए आसानी से हो रहा है। अपना खोलेंगे सेटिंग पर डबल क्लिक, सेटिंग खुला। उसके बाद अपन नीचे जाएंगे, अपने को मिलेगा शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी। इधर शॉर्टकट एंड एक्सेसिबिलिटी, तो इसको अपन करेंगे डबल क्लिक। उसके बाद अपन खोलेंगे, अपने को सबसे नीचे जो दिख रहा है एक्सेसिबल, अपने को इसको खोलना है। एक्सेसिबल को खोलेंगे डबल क्लिक करके तो अपन यहाँ देखेंगे टॉक बैक यहाँ ऑन है, जबकि ये ऑन नहीं रहना चाहिए, यहाँ पर ऑफ़ रहना चाहिए। इसको क्या करना है, अपने को करना है ऑफ़। करते हैं डबल क्लिक और कर देते हैं ऑफ़। स्टॉप हो गया ऑफ़। अब हो गया मोबाइल अपना सही, फ्री हो गया। अपन अब कुछ भी कर सकते हैं, कुछ भी चला सकते हैं। तो चलिए मान लीजिए अपना मोबाइल सही हो गया, मोबाइल तो मान लीजिए सही हो गया, लेकिन हमें यह भी जानना ज़रूरी है कि फ़ॉल्ट आई कहाँ से, सेटिंग कहाँ से ऑन हुआ। तो अंदर से तो हुआ नहीं होगा, क्योंकि छोटे छोटे बच्चे हैं तो सेटिंग से अंदर जाके उसके बाद ऑन तो करेंगे नहीं। ये हुआ होगा कहीं ऊपर से शॉर्टकट बटन के द्वारा। तो ये शॉर्टकट बटन इसका जो है, ये जो अपना वॉल्यूम बटन है, कम वॉल्यूम और ज़्यादा वॉल्यूम वाला दोनों, जब इसको अपन दोनों साथ में दबाकर 3 सेकंड तक रखेंगे तो टॉक बैक ऑटोमेटिक ऑन हो जाएगा। क्योंकि इसी सेटिंग में अपन सेट कर दिए हैं कि जब अपन वॉल्यूम बटन के दोनों साथ में प्रेस करें 3 सेकंड के लिए तो टॉक बैक ऑन हो जाए। अगर हमें देखना है कि कहाँ से कैसे है तो अपन यहाँ से देख सकते हैं जो सेटिंग किए हैं, चाहे तो बंद भी कर सकते हैं, तो कभी फॉल्ट ऐसे नहीं आएगा। इसके लिए सबसे पहले अपन जो पहला पॉइंट है एक्सेसिबल शॉर्टकट, इसको करेंगे क्लिक। उसके बाद आएंगे सेकंड पे शॉर्टकट सर्विस, यही फॉल्ट है जिसके आगे दिया है टॉक बैक। इसको अपन सेकंड वाले को करेंगे क्लिक, कर लिए क्लिक। तो ये दिया है टॉक बैक, मतलब टॉक बैक पे अपन सेट किए हैं तो टॉक बैक चालू होगा। नीचे वाला करेंगे, नीचे वाला चालू होगा। उसके नीचे करेंगे, वो चालू होगा। यहाँ टर्म एंड कंडीशन बता रहा है कि मतलब इसमें आपको समझाएगा, आप पढ़िए कि मतलब वो जिस पे आप कर रहे हैं इससे अपने को क्या फ़ायदा है, क्या नुकसान है, उसी के बारे में दिया है। अलाउ कर देंगे तो काम कर जाएगा और नहीं करेंगे तो नहीं करेगा, तो इसलिए दिया है। ये देखिए काम कर रहा है। तो अपन क्या करेंगे, इसको अपन यहाँ से हटा देंगे, इस पे करेंगे ही नहीं क्योंकि प्रॉब्लम हो सकती है। तो अपन इसको हटा दिए। अब अपन दोनों वॉल्यूम वाली बटन कितना भी दबा के रखें टॉक बैक नहीं चालू होगा। जो ऊपर दिया है, ऊपर अपन की है कलर इन्वर्जन पे, तो यही चालू होगा। नीचे करेंगे कलर करेक्शन पे तो ये चालू होगा, लेकिन नीचे वाले पे नहीं करना है।
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो में कुछ और सीखने के लिए लाएंगे।